लग गई, लेकिन फिर भी मैया ने लोगों पैर नहीं छोड़े। बोली बहन मेरी पीठ में मारी लात बेनी मेरी मोय शरण आई गे। मेरी पीठ में मारी लात बेनी मेरी मोय शरण आई पथरा परी गो कोठी मेरी अबे लला सकी नहीं जाई पथरा परी गो कोठी मेरी अबे लला सकी नहीं जाई बहन दिन भरी करी काम शाम को तेरे पैर दबाऊंगी। अरे सारे काम से फुर्सत होगी तेरो गला खिलाऊंगी। कोई रोटी मोए देती रही हो मिठाई के बिना बिताऊंगी। याद रहे लोगों, कहने लगी बहन रानी नहीं मैं नौकरानी बन के रहूंगी, जो रूखा सूखा खाने को दोगी मैं खा करके गुजारा करूंगी।